पहुंचने वाली गाड़ी संख्या 182 कुरुक्षेत्र अपने निर्धारित समय से 1:25 की देरी से चल रही है। इसके यहाँ 3:15 पर पहुंचने की संभावना है। आपको भी अतिरिक्त करने के लिए इधर से कोई गाड़ी आएगी, हीरा सिग्नल हो गया, इधर आ गए, इधर से इधर जाएगी गाड़ी, हीरा सिग्नल हो गया आगे। अभी तो देहरादून आने में बहुत टाइम, अभी तो नई दिल्ली नहीं आई। 7 बजे पहुंचेगी नई दिल्ली तो 7:40 समझ लो। कौन से माँ बैठे बैठे पटल रहे हैं। हाँ मुटरा में तो मिलते हैं चावल, माधोपुर में तो खुलता हूँ तो नहीं देगा। हाँ इसलिए कहीं गाड़ी आ रही है।